नदी खतरे के निशान से काफी ऊपर बह रही है। कई गांव जल प्रलय का कहर झेल रहे हैं। कई गांवों का संपर्क टूट चुका है। कई लोग बाढ़ की चपेट में आने से मौत के मुंह में समा गए हैं। हम आपको दिखाते हैं ऐसी तस्वीरें जिन्हें देखकर आप हैरान हो जाएंगे किस तरह से पानी का प्रलय चारों तरफ है। सबसे पहले बात वाराणसी की। यहां गंगा नदी लोगों के घरों तक पहुंच चुकी है। न सिर्फ पहुंची है बल्कि अब घरों को डुबोना भी शुरू कर दिया है। शहर के रिहायशी इलाकों में पानी घुस गया है। आलम यह है कि अब एनडीआरएफ की टीम लोगों को घरों से निकलकर सुरक्षित स्थान पर पहुंचाने में जुटी है। ध्यान देंगे भी एनडीआरएफ की टीम यहाँ पर आ चुकी है। अगर कोई यहाँ से बाहर जाना चाहते हैं फटाफट बाहर आ जाए। हमारी टीम आपको बाहर जाने तैयार है। आपका जो भी लोग बाहर जाना चाहते हैं रोड के ऊपर वो जल्दी नीचे आ जाए। एनडीआरएफ की टीम आ चुकी है। आप जल्दी नीचे आके हमारा सपोर्ट करें। वाराणसी शहर मानो गंगा नदी में समाता जा रहा है। शहर की हर गली, सड़क और घरों में पानी ने डेरा जमा लिया है। रिहायशी इलाके पानी में डूबते जा रहे हैं। घरों में पानी घुस गया है और घरों में रहने वाले लोग जल कैदी बनकर रह गए हैं। काफी पॉज कॉलोनी मानी जाती है जो पूरी तरह से डूब चुकी है। एनडीआरएफ की टीम है जो लगातार लोगों को यहाँ से सुरक्षित निकालने का काम कर रही है और लोग यहाँ पर अनाउंसमेंट कर रही है कि लोग घर की छतों पर आए ताकि वहां से उन्हें निकाला जा सके। आप देख सकते हैं यहाँ पर लगातार एनडीआरएफ की टीम मौजूद है और लोगों को रेस्क्यू करने में लगी हुई है। करीब 30 से 40 लोगों को यहाँ से अब तक रेस्क्यू किया जा चुका है और बाकी लोगों को रेस्क्यू करने के लिए लगातार यहाँ पर। ये तस्वीर घाट इलाके से सटे मारुति नगर कॉलोनी की है जो पूरी तरह जलमग्न हो चुकी है। आलम यह है कि लोग जान बचाने की खातिर घरों से पलायन कर रहे हैं और जो लोग बाढ़ की वजह से घरों में फंस गए हैं उन्हें एनडीआरएफ की टीम रेस्क्यू करने में जुटी है। हमारी जो टीम यहाँ पर है, हमारी जो इलाका है यहाँ पर, हम मारुति नगर इलाके में अभी सुबह से 9 बजे आ गए हैं। हम यहाँ पर इसको ऑपरेशन कर रहे हैं। तकरीबन सुबह से लेकर के अभी तक हम अप्रोक्स 40 लोगों को बाहर निकाल चुके हैं। वाराणसी के कई इलाके बाढ़ की चपेट में हैं, जिसकी वजह से एनडीआरएफ की कई टीम जलमग्न हो चुकी कॉलोनियों में लोगों को बाहर निकालने में लगी है। ऐसे ही एक दंपति को एनडीआरएफ की टीम ने रेस्क्यू किया। पानी के चारों तरफ था और ये एनडीआरएफ वाले हम लोग को निकाले हैं। कितना पानी बढ़ गया, कितनी दिक्कतें हो रही हैं? पानी पूरा कमर से ऊपर तक आ गया है। पानी पूरा घर डूब गया। हाँ, पूरा घर डूब गया। हम लोग मारुति नगर में रहते हैं यहाँ पे और यहाँ पे पानी अचानक से बढ़ने लगा और कमर से ऊपर पानी हो गया है। हम लोग वापस घर जा रहे हैं। वाराणसी में गंगा खतरे के निशान से ऊपर बह रही है, जिसकी वजह से शहर के कई इलाके बाढ़ की चपेट में है। राहत की बात यह है कि गंगा पहले 4 सेंटीमीटर के हिसाब से बढ़ रही थी, लेकिन अब सिर्फ 1 सेंटीमीटर के हिसाब से बढ़ रही है। अभी तक गंगा जी जो 4 सेंटीमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से परसों तक बढ़ रही थी, वो अब 1 सेंटीमीटर रफ्तार 1 सेंटीमीटर प्रति घंटे बढ़ाव पे ही है। अभी पूर्वानुमान ऐसा कुछ नहीं है कि कब स्थिर होंगी और कब घटेंगी। बहरहाल गंगा का रौद्र रूप जारी है। हर तरफ सिर्फ पानी ही पानी दिखाई दे रहा है। तो वहीं जिला प्रशासन बाढ़ से निपटने के लिए पूरी तरह मुस्तैद है, लेकिन लोगों को ये डर सता रहा है कि पानी अगर और ज्यादा बढ़ा तो वो घर छोड़कर कहां जाएंगे। वाराणसी से सुशांत मुखर्जी, न्यूज स्टेट, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश। और वाराणसी तो अपनी सुबह की छटा के लिए दुनिया भर में जाना जाता है। इसे ये पहचान दिलाने वाले इसके घाट हैं, खासतौर पर 80 घाट। लेकिन इन दिनों 80 घाट भी पानी पानी हो गया है। जायजा लिया हमारे संवाददाता सुशांत मुखर्जी ने। वाराणसी में गंगा उफान पर है और खतरे के निशान से लगभग 55 सेंटीमीटर ऊपर बह रही है। आलम यह है कि ये वाराणसी का 80 घाट है, जहां पर ये 80 घाट पूरी तरह से डूब चुका है। आप देख सकते हैं मंदिर पूरी तरह से जलमग्न हो चुके हैं और ये वही जगह है जहां पर सुबह बनारस हर रोज यहाँ पर आयोजित होता है, पर इस समय पूरी तरह से जलमग्न होता हुआ आपको नजर आ रहा है ये घाट। और इसी घाट पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी आए थे, पर इस समय पूरी तरह से ये 80 घाट डूबा हुआ है, क्योंकि लगातार जो गंगा का जलस्तर है वो 2 सेंटीमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बढ़ रहा है। एक खतरे के निशान माने 71.262 इस समय करीब 30 सेंटीमीटर खतरे के निशान से ज्यादा चल रहा है।
धीरे धीरे गंगा अब शहर का रुख कर रही है और लगभग जो घाट के आसपास की जो सड़कें हैं वो पूरी तरह से जलमग्न हो चुकी हैं। लोगों का आना जाना बेहद मुश्किल हो गया है। वहां पर आप देख सकते हैं लोग किस तरह से इस रास्ते को पार कर रहे हैं। हालांकि इस बाढ़ का दृश्य देखने के लिए भी काफी भीड़ इकट्ठा हो रही है। लोग देखना चाहते हैं कि आखिर जो 80 घाट वो एक टूरिस्ट प्लेस के रूप में जानते हैं वो डूबा हुआ किस तरह से नजर आता है, जलमग्न किस तरह से नजर आता है। इसे देखने के लिए भी काफी लोग आ रहे हैं। पर फिलहाल अगर वाराणसी की बात की जाए तो वाराणसी में लगातार गंगा उफान पर है और अगर यही हाल रहा तो 1 या 2 दिन में जो गंगा सटे हुए इलाके हैं वो पूरी तरह से जलमग्न हो जाएंगे। इससे जो जनता है, आम आदमी है, उसको काफी मुश्किल होने वाली है और आने वाले दिन अगर इसी तरह से हालात रहे तो आने वाले दिनों में काफी मुश्किल भरे दिन उन्हें देखने पड़ सकते हैं। वीडियो जर्नलिस्ट विपिन सिंह के साथ सुशांत मुखर्जी, न्यूज स्टेट उत्तर प्रदेश, वाराणसी। और इलाहाबाद में संगम